से जो संतान होती है उन्हीं को सभी को मार देता है। 6 संतान पैदा होगी, 7वीं संतान योग माया के द्वार होने के गर्भ में छोड़ देते हैं भगवान, और 8वीं संतान खुद भगवान पैदा हुए। वासुदेव और देव की आपस में बतलाते हैं महाराज अब क्या करना चाहिए, कि करना क्या है। यो सब परेदार सो गए, ये अपनी माया ने फेर दी, एक टोकरे में बिठाते हैं और अपने यार नंद के घर चलने की तैयारी करते हैं छोड़ने के लिए। कैसे, क्या कहा, क्या बताया। काली गट्टा वही बरसन हम भटका थे थारे रे दर्शन बढ़िया कहर गोकल की और हुई बरस और हम भटका के हरे दर्शन लेकर चले पड़ा क्या रसन गोकुल की रोई ओ काली बता वही बरस गोकुल की तुझा से नंद राव की पोई एक भरन नाड़ की कोड़ी, एक भरन नाड़ की कोड़ी जन झोड़ी बिन खोटे मारे ओ चोट मार सारा सकैसी जोट मार अरे तेरे छे भाई ओ काली कोई बरस हम भटका मामला छड़े क्या गलती खाई बारिल करी काटे खड़ाऊ जल में पड़े जमना गोकुल की सारा देश आनंदी लुटे मेरा तो सास अधम बेचारे टूटे
आई मर जा रे भाग्यवान जय वीर गुजरी रे बाप तपया बेटा मर जा फिर जीना नाई रा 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 ओ काली घटा हम भटका तेरे दर्शन वो लेके पड़ा उत गोकुल की हमसे रजपूती जात के पक्के रासाई अपनी बात के हाथ के किरदार जिल करे दिया फिर अरे कंठारे पर सिरदार अरे बड़ी गलती खाई रा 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 हम भटका गोकुल गल में घला बेपटका फन काट दो न जन्म मरण के फन लक्ष्मी चांद न बस्ता दे दिया ये कीमत ज्यादा सस्ता दे दिया ये जमुना जी ने रास्ता दे दिया झटको कल आई रा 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 तेरा कोली घटा और वही बरसन हम भटका पड़ा के रसन उत गोकुल एक बात और आपके बीच में